ये 2 सेट और एक ये कार्ड हमारे पास आया है बदरपुर से, जो कि दिल्ली के नज़दीक है बदरपुर। इस कार्ड में साउंड की प्रॉब्लम है, तो इसे भी करेंगे। इस सेट के अंदर ऑडियो वीडियो पे वीडियो नहीं आती है। HDMI इसका वर्क कर रहा है, AV इसका वर्क नहीं कर रहा, तो इसमें मैन आईसी चेंज करेंगे। और ये साउंड वाला है, इसमें भी मैन आईसी चेंज करेंगे। और ये वाला जो पीस है ये आया था रिमोट मैचिंग के लिए, कि इसका रिमोट नहीं मिल रहा है, ये उल्टा सीधा वर्क इसका कर रहा है। तो इसका रिमोट हमने मैचिंग कर दिया है, और इसके साथ हमें रिमोट भी देना होगा, तो हम रिमोट भी दे देंगे। इसमें हमने मैच किया है टाइम शिफ्ट 888 वाला रिमोट, जो टाइम शिफ्ट वाला रिमोट आता है वो हमने इसमें मैचिंग कर दिया है। और ये देखिए फर्स्ट क्लास चलता हुआ। तो ये वाला तो हमारा ओके हो गया। अब करेंगे साउंड वाले को। पहले इस आईसी को निकाल के हम इसमें यूज करेंगे। तो इसको पहले साफ कर लेंगे अच्छे तरीके से। पहले ये वाला निकाल के एक तरफा करें। ये हमने आईसी निकाल के यहाँ रख दिया, इसे हम यहाँ से उठा के लगाएंगे और इसको हटा देंगे। अब इसका आईसी निकाल के वो वाला इसमें लगाएंगे। बड़े ही ध्यान से उतारें। और इस आईसी को उठा के हल्का सा पेस्ट में डुबाएं और कॉटन से साफ करके इस पे लगाएं। कितने आराम से आईसी लग गया। देख लें कहीं से कोई पिन शॉर्टिंग ड्राई कुछ हो तो उसे हटा दें। अब इसे चला के देखेंगे। पहले इसमें एक कंडेंसर लगाना होगा। ये वो खराब आईसी है जो निकला है। अब सामने टीवी टोनर से मैं इसे चेक करूंगा। ऑन कर देता हूं और जो हमने कैपेसिटर अभी लगाया उस पर वोल्टेज चेक करूंगा। 3 वोल्ट आ रही हैं पूरी। ये देखिए जो साउंड के लिए यूज होती हैं, मीटर पे देखिए
अब ये आईसी बदलने के बाद इसमें ये आ गया मशीन OTP इनलीगल। अब हमें इसे हटाना है। बाकी साउंड की बात की, साउंड हमारी आ गई है, कोई दिक्कत नहीं, फर्स्ट क्लास एकदम चलते हुए। तो इसमें सॉफ्टवेयर चेंज करेंगे। उसके लिए प्रोम उतारें। और ये सॉफ्टवेयर हमारा प्रोग्राम हो रहा है, देखिए। इसी सॉफ्टवेयर को हम इसमें डालेंगे। और ये चिप ऑलरेडी जो आ रहा था, मशीन चिप इनलीगल OTP, ये सब फॉल्ट इसके दूर हो जाएंगे। ये हमारा वेरीफाई हो गया सॉफ्टवेयर। अब हम इसे सॉकेट से निकाल लेते हैं। और ये यहाँ पे रख दिया, यहीं से निकाल के इसे कार्ड में लगाएंगे। ये देखिए टीवी पे लोगो, पावर सप्लाई ऑन करने पे। और किसी तरह का कोई भी चिप इनलीगल OTP कुछ भी नहीं, बिल्कुल एकदम ओके। तो ये कार्ड हमारा ओके हो गया। अब इसके बाद हम इस वाले सेट में, जिसमें AV की प्रॉब्लम है, इसमें IC बदलेंगे। अब ये वो वाला सेटअप बॉक्स है जिसमें AV की दिक्कत है, इसमें लिखा हुआ भी है AV नॉट आउट। तो इस कार्ड को पहले बाहर निकालेंगे इसमें से, लगे लगे नहीं हो पाएगा। और ये वाला जो हमारा IC, इसे खराब में डाल देंगे। इस पे हमें वर्क करना है। पहले ये देख लें कोई चीज़ जली तो नहीं है। तो इसका भी सेम प्रोसीजर, हीट सिंक उतार लें, IC की पिनों को साफ कर लें।
इस चिप को उतार लें बड़े ध्यान से। ये खराब चिप है, हमने फिर उसी कोने की तरफ को रख दिया है और ये वाला चिप हम निकाल के इसमें लगाएंगे। इसको हमने यहाँ रख लिया और अब इसे हटा देते हैं। अब इसकी पिनें साफ करते हैं। वही तरीका लगाने का, आईसी उठाएं, पेस्ट में हल्का सा डुबाएं और किसी कॉटन पे रख दें ताकि एक्स्ट्रा पेस्ट जो है वो इसके नीचे से हट जाए। और आराम से सीधा रख के इसको हवा मारते रहें। आईसी अपना आप अपनी पोजीशन पे चली जाएगी और अपना आप चिपक जाएगी। तो चिमटी से हल्का हल्का इसे प्रेस करते रहें। हल्का सा पेस्ट लगा के इस पे ड्राई भी करें ताकि कहीं से अगर कोई पिन छुटी हुई लगे तो उसे साफ ज़रूर कर लें। फिलहाल तो कहीं से नहीं लग रही तो इसे साफ कर देंगे। अब इसे जिग पे लगाएंगे ऑडियो वीडियो के वाले फॉल्ट के लिए। और पावर ऑन करेंगे। ये देखिए टीवी पे डिस्प्ले। अब इसमें भी चिप ओटीपी इनलीगल का फॉल्ट आ सकता है। इसमें भी ये देखिए चिप मशीन चिप ऑलरेडी आईडी। तो इसके अंदर भी हम वही सॉफ्टवेयर करेंगे और इस फॉल्ट को निकालेंगे। पावर ऑफ करके इसके अंदर भी हम वही वाला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे। इसे सॉफ्टवेयर को निकाल के और इस कार्ड में वापस लगाएंगे। और इसको मैं ऑन कर दिया है। मैं दिखाता हूँ टीवी ट्यूनर पे। ये इसका लोगो है। और इसमें कोई भी चिप इनलीगल का कोई भी फॉल्ट अब नहीं है। जो यहाँ लिखा रहा था वो सब हट चुका है। तो दोस्तों ये 2 सेटअप बॉक्स और एक ये कार्ड ओके हमने कर दिया है। आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। डिस्प्ले भी आपको एक बार दिखा दूं। ये देखिए पैनल पर डिस्प्ले।